तो सभी भाईजान राम राम भाई। अपना स्वराज ही टूर्नामेंट में जाओगा भाई, देखेंगे मानसिक क्या होगा भाई। ठीक है, मानसिक ले के दिखाते हैं। तो न्यूजीलैंड के दो रह गए भाई, हम अपना स्वराज ले गए। तो भाई इसकी तो यार मोटर उतर रही, देखो भाई। तो गरारी है भाई, भी चलता नहीं यार मोटर तय। तो भाई हमारे पे बैटरी नहीं है यार, हमारा स्वराज तो ठीक है भाई। तो भाई फिलहाल बैटरी नहीं है हमारे दूर है। तो दोस्तों मासिक टोचन होने लग रहा, देखो पब्लिक। तो भाई न्यूजीलैंड अपना बढ़िया ट्रैक्टर है। तो भाई कल लगा लेगा इसमें मोटर। तो पार्ट 2 देखने ने मिलेगा भाई आपको। तो भाई यार ये स्वराज, तो भाई ये स्वराज है अयू है भाई न्यूजीलैंड। तो भाई न्यूजीलैंड की तो मोटर उतर रही, तो हमारे पे बैटरी नहीं है। तो फिलहाल इनकी लुक चेक करो भाई, देखो। तो भाई न्यूजीलैंड पे पेटी पाटी लगा रखी, देखो साफ करने लग रहा भाई। तो हमने भी लगा ली थी स्वराज पे पेटी। तो भाई यही थी वीडियो, तो कल मिलेगा भाई दोस्तों।